विंटर्स में सर्दी, खांसी और फीवर की समस्या काफी आम है। हर बार जब हम बीमार पड़ते हैं तो हमें सुझाव दिया जाता है कि क्या खाएं, लेकिन हमें कोई यह नहीं बताता कि क्या नहीं खाएं। इसलिए आज हम इस वीडियो में 5 प्रकार के फूड्स के विषय में बताएंगे जिन्हें आपको खांसी और जुकाम होने पर नहीं खाना चाहिए। और आप देख रहे हैं द फूडी वर्ल्ड। कैंड जूस। स्वास्थ्य विशेषज्ञों के मुताबिक खांसी और जुकाम के दौरान कोई भी फल या सब्जी के कैंड जूस से बचना चाहिए। उनमें हाई शुगर कंटेंट होता है जो कि व्हाइट ब्लड सेल्स की क्षमता को कम कर देता है, जिससे बीमारी जल्दी ठीक नहीं हो पाती। फ्राइड स्नैक्स। हम सभी जानते हैं कि फ्राइड स्नैक्स में हाई फैट पाया जाता है, इसलिए जुकाम होने पर इन तले हुए और प्रोसेस्ड फूड से बचने की सलाह दी जाती है, क्योंकि इनसे इम्यून सिस्टम कमजोर पड़ जाता है। फास्ट फूड। फास्ट फूड को जेनेटिकली मॉडिफाइड किया जाता है और उन तत्वों को शामिल किया जाता है जो कि न्यूट्रिशियस बिल्कुल नहीं है, इसलिए खांसी और जुकाम के दौरान उनसे बचना ही बेहतर होता है। कैफीन। खांसी और जुकाम के दौरान कैफीन नहीं लेना चाहिए, क्योंकि इससे कफ अंदर ही अंदर सूख जाता है और यह कई रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स पैदा कर सकता है। अल्कोहल। यदि आपको लगता है कि कफ एंड कोल्ड के दौरान अल्कोहल पीने से आपका शरीर गर्म रहता है, तो आप गलत सोचते हैं। हम आपको बता दें कि यह आपके इम्यून सिस्टम को खराब करता है और शरीर को भी डिहाइड्रेट करता है। इससे आपकी कंडीशन और भी खराब हो जाती है, इसलिए भूलकर भी इन फूड्स का सेवन कफ एंड कोल्ड में ना करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। इस वीडियो से जुड़े कोई भी सवाल हो तो कमेंट सेक्शन पे लिखें। फ्यूचर नोटिफिकेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पे क्लिक करें।